चूरू का महातूफान। रेगिस्तान में क्यों मचा है हाहाकार? क्या आप जानते हैं कि चूरू के आसमान में मंडरा रहे ये काले बादल सिर्फ बारिश नहीं बल्कि तबाही की दस्तक हैं? चूरू और आसपास के इलाकों में जिस तरह से हवाओं का रुख बदला है, उसने किसानों की नींद उड़ा दी है। पिछले कुछ घंटों में दर्ज की गई हवा की रफ्तार ने सब कुछ तहस नहस कर दिया है। खेतों में खड़ी फसलें पूरी तरह मिट्टी में मिल चुकी हैं और कच्चे घरों की छतें उड़ना शुरू हो गई हैं। यह केवल मौसम का मिजाज नहीं बल्कि जलवायु परिवर्तन का वो चाहो अबेसी की भी